इस विमान में जो कोई भी आवाज करता है वह मारा जाता है। यह आदमी अपने तोते को इस डर से विमान में ले आया है कि वह आवाज न कर दे। तभी उसका डर सच हो जाता है क्योंकि तोते ने जोर से चिल्ला दिया, जिस कारण एक क्रिएचर ने उसे मार दिया। तोते की जान जाने से इस आदमी का दिल टूट गया, इसलिए वह भी चिल्ला देता है, जिससे एक झटके में क्रिएचर उसकी भी जान ले लेता है। उसके बगल में बैठी महिला बहुत ज्यादा डरी हुई थी, लेकिन सौभाग्य से उसके पास केवल एक पालतू मछली थी जो शोर नहीं कर सकती है। फ्लाइट अटेंडेंट सभी को याद दिलाती है कि यह उड़ान बेहद महत्वपूर्ण है और यहाँ किसी भी आवाज की अनुमति नहीं है। खास तौर पर फोन का उपयोग करना सख्त वर्जित है। तभी वहाँ बैठे एक माता पिता को सलाह दी जाती है कि वे सुनिश्चित करें कि उनके बच्चे हर समय चुप रहे, वरना आप जानते हैं कि इसका परिणाम क्या होगा। लेकिन जल्द ही एक फ्लाइट अटेंडेंट भूल जाता है कि यह एक शांत प्लेन की उड़ान है और वह तेज आवाज में अपने बाउचर का प्रचार करने लगता है। परिणाम स्वरूप वैसा ही होता है जैसा आपने सोचा। बाद में विमान में सो रहा एक आदमी अपने पैर उठाता है और गलती से डकार ले लेता है, जिस कारण क्रिएचर ने उसे भी उठा लिया। वह कम आवाज को भी सुन सकता है और सदैव सतर्क रहता है, क्योंकि अगर